एक दिन मैं अपने फ्रेंड के घर जा रहा था। वेट, उसका घर कौन सा है? घर शायद उसका वाला ये। अरे ये क्या था भाई? वेट एक सेकेंड। अबे ये क्यों आ रहा है मेरे पीछे? अरे भाई मदद कर दो यार, हमारा यहाँ पे एक ट्रक फंस गया, उसको निकलवा दो। ब्रो तुम्हारा ट्रक बहुत बुरा वाला फंसा है, सो सैड। अरे अंग्रेजी ना झाड़ निकलवाने में मदद कर दे। ब्रो मैं छत पे जाता हूँ, शायद यहाँ से ड्राइवर सीट पे घुस सकूं। भाई तू ठीक तो है ना? हाँ ब्रो मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इसकी भैंस के टांग। हट जा ब्रो, मैं सीधे गाड़ी लेके जाऊंगा तो ट्रक पे मारूंगा। अरे नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ क्या? अभी इस बार और स्पीड पे ले जाऊंगा। अरे अंकल जिंदा तो ना अंकल? अरे हाँ जिंदा ही है। अबे तेरी भैंस की टांग, तो हमें मार ज्यादा